सो आज है हमारा पोल्ट्री फार्म का दूसरा डे। आज मौसम भी लगभग ठीक है, बदली बदली टाइप। और चलते हैं अपने पोल्ट्री फार्म की ओर। हम पूरा त्रिपाल को ऊपर उठा दिए हैं ताकि बर्ड को ठंडा ना लगे। और ये है हमारा डिंकर फीडर, जिसको हम लोग दो तरह के यहाँ जमा दिए हैं। और कल दाना भी आया था, कंपनी वाले लोग भेजे थे 50 बोरी प्री स्टार्टर। तो चलते हैं अपने ब्रोडिंग की ओर। जहाँ पर हम ब्रोडिंग करते हैं वहाँ पर अलग से एक त्रिपाल दे देते हैं ताकि अंदर का वातावरण ठीक रहे और चूज़ों को गर्मी मिलता है। चूज़ों को गर्म करने के लिए हमें ज़्यादा मरकरी या कोयले वोयलों की ज़रूरत ना पड़े। तो चलते हैं, देखते हैं फिर। तो ये है हमारा बॉयलर पोल्ट्री फार्म का छोटे छोटे से चूजे। आज थोड़ा गर्मी होने के कारण हम पाल को नीचे से थोड़ा उठा दिए हैं ताकि गैस भी निकल जाए और चूज़ों को भी ताजगी महसूस हो। और हम दाना और पानी के लिए अभी दाना के लिए हम यूज़ करते हैं जो दाना का बोरी होता है, उसी को बिछाकर इसमें दाना देते हैं। क्योंकि अभी बच्चा सीखा नहीं होता है कि दाना कहाँ पर है, किसको खाना है उसको। ये हमारा होता है डिंकर, जिसको नीचे में ही हम रख कर देते हैं 2-4 दिन। कल बरसात होने के कारण हम लोग हैलोजन जलाए थे, लेकिन हैलोजन गर्म नहीं कर पा रहा था, इसीलिए टीपा में अपने जो तेल टीपा होता है उसमें कोयले को भर के आग लगाएं ताकि फार्म जल्दी से गर्म हो जाए। और बाकी आप देख सकते हैं कि बर्ड अच्छा है, 30 से 40 ग्राम है। तो मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।